बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट आहरी 5 दिन भयंकर कालबैशाखी वर्षा बिजुली घड़घड़ी सहित बर्षिब कुआपथर तेज जाना क्यों सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मानक भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल नुआ वीडियो देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज राज्य में कालबैशाखी वर्षार प्रभाव लगी रही आगामी 5 दिन जाए अनेक स्थान में प्रबल वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी और झटका पवन 50 ରୁ 60 किलोमीटर बेगर बहपर किसी स्थान में कुआपथर वर्षा होगा संभावना रही है तेज आगामी 24 घंटा वार्निंग आगामी 24 घंटा मध्य मालकानगिरी कोरापुट नवरंगपुर कलाहांडी बलांगीर नुआपड़ा बरगढ़ रायगड़ा कंधमाल गंजाम गजपति मयूरभंज बालेश्वर भद्रक और केन्दुझर यही 15टी जिलार गोटे कि 2टी स्थान में बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा होवार संभावना रही है। यह सब जिले में 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहबार संभावना को नहीं येलो वार्निंग जारी कर सोनपुर अनुगुल देवगढ़ जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा कटक ढेंकानाल संबलपुर झारसुगुड़ा और जाजपुर 15 जिले में बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा और 30 ରୁ 40 किलोमीटर पवन बहबार संभावना नहीं आंचलिक पाणीपाग विभाग येलो वार्निंग जारी करेছে। तेज काली हेब कुआपथर वर्षा आसंताकाली वर्षार परिमाण बढ़िया सहित कुआपथर वर्षा हेब मयूरभंज केन्दुझर सुंदरगढ़ बालेश्वर भद्रक गजपति गंजाम और जाजपुर यही 8 जिले में बिजुली घड़घड़ी सहित प्रबल वर्षा और कुआपथर वर्षा संभावना रही है। यह सहित 50 ରୁ 60 किलोमीटर बेगर पवन बहबार संभावना को नहीं ऑरेंज अलर्ट जारी होছে। सेपरि रायगड़ा कोरापुट कंधमाल अनुगुल नयगढ़ ढेंकानाल केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर झारसुगुड़ा बरगढ़ संबलपुर देवगढ़ पुरी खोर्धा सोनपुर बौद्ध नुआपड़ा कलाहांडी नवरंगपुर और मालकानगिरी यही 22टी जिले में बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा होवार संभावना को नहीं येलो वार्निंग जारी कर पाणीपाग विभाग यह समय 30 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर बहब पवन आगामी 5 दिन मध्य सर्वनिम्न तापमात्रा विशेष परिवर्तन होवार संभावना नहीं तेज 7 तारीख पर 2 ରୁ 4 डिग्री जाए तापमात्रा वृद्धि पाइबा सहित पुणी असंभाल ताती अनुभूत हो पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान कर 10 तारीख पर्यंत भयंकर कालबैशाखी लगी रहा नहीं सतर्क सूचना जारी कर।